हेलो दोस्तों, वेलकम टू शुभम रिव्यूज। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ आज रिव्यू करने जा रहा हूँ मिनी रेफ्रिजरेटर्स के बारे में। मैं जो मिनी रेफ्रिजरेटर्स होते हैं वो मैंने आज सेलेक्ट किए हैं अंडर 50 लीटर्स वाले। तो ये सारे जो फ्रिज मैंने सेलेक्ट किए हैं इसको मैंने रिसर्च करके एंड उनके बारे में रिव्यूज पढ़ के सेलेक्ट किया है ताकि आपकी मैं हेल्प कर सकूं। अगर आप लेना चाह रहे हैं मिनी रेफ्रिजरेटर एंड आप डिसाइड नहीं कर पा रहे कि कौन सा ब्रांड या कौन सा टाइप आपके लिए सही रहेगा, तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि मैं आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर सकूं। एंड आज मैंने जितने भी प्रोडक्ट को सिलेक्ट किया है उनके बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर मिलेंगे। वहां जाके आप इनके रिसेंट प्राइस एंड इनके और रिव्यूज भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो फिफ्थ नंबर पे मैंने आपके लिए फ्रिज रखा है वो है कोरियो की तरफ से 45 लीटर वाला फ्रिज है। ये आपका नॉर्मल बॉक्स टाइप का फ्रिज आपको मिलेगा। इसमें आपको सिंगल डोर मिलेगा एंड इसकी जो कैपेसिटी है वो 45 लीटर की है। तो ये आपके बेडरूम के लिए बहुत ही ज़्यादा सूटेबल रहेगा। आप इसमें फूड आइटम रख सकते हैं। इसमें आपको डायरेक्ट कूल फीचर मिलता है जो इसको मिनी बार, बेडरूम एंड होटल्स के लिए सूटेबल बनाता है। एंड जो इसका कंपार्टमेंट स्पेस है वो बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज किया गया है। उसमें आप बड़े आइटम्स को, छोटे आइटम्स को आराम से रख सकते हैं। इसके अंदर आप वाटर बॉटल को अच्छे से रख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से मैनेज किया गया उसके अंदर स्पेस। एंड इसका जो स्लैब दिया गया है अंदर में वो टफ एंड ग्लास से बना है जो आपका 120 केजी लोड को होल्ड कर सकता है विदाउट ब्रेकिंग। एंड अभी इसमें आपका एक आइस ट्रे एंड एग ट्रे भी मिलता है जिसमें आप देख सकते हैं फोटो में, बहुत ही अच्छा, ज़्यादा स्पेशियस है इसके अंदर। इसमें ड्रिप ट्रे भी दिया गया है डीफ्रॉस्टिंग के लिए। एंड इसका जो वर्किंग रहता है वो विदाउट स्टेबलाइजर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका जो रेफ्रिजरेंट है वो इको फ्रेंडली है। इसका जो प्राइस आपका 8000 का पड़ता है एंड इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है। नंबर 4 पे जो मैंने आपके लिए रखा है वो है हायर की तरफ से 53 लीटर का डायरेक्ट कूल फ्रिज। ये आपका डायरेक्ट कूल टेक्नोलॉजी के साथ आता है। अगर आप इसमें नॉर्मली आइटम्स, फूड आइटम्स रख रहे हैं तो बहुत ही जल्दी उसको ये कूल कर सकता है। एंड इसकी जो कैपेसिटी है वो 53 लीटर की है। इसमें इसका जो कंप्रेसर है वो बहुत ही लो नॉइस में काम करता है एंड बहुत कम वाइब्रेट करता है। ये अराउंड आपका 32 डेसिबल के मतलब वॉइस रेंज में काम करता है इसका कंप्रेशन। तो इसको आप बेडरूम में रखेंगे तो आपको इससे कोई परेशानी नहीं होगी। ये भी आपका जो फ्रिज है ये विदाउट स्टेबलाइजर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एंड इसका जो इंसुलेशन है बहुत ही ज़्यादा थिक बनाया गया है जो कि इसके कूलनेस एंड इसके जो फ्रेशनेस को बहुत ही अंदर मेंटेन करके रखता है। एंड इसमें भी आपका टफ एंड ग्लास दिया गया है जो कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो उसमें आप हैवी आइटम्स को आसानी से रख सकते हैं। इसमें आपका एक बिग आइस रूम दिया गया है। उसके अंदर आप अपने मतलब आइसक्रीम आपको अगर जमाना है तो उसके अंदर आप रख के आराम से उसको फ्रीज कर सकते हैं। इसमें आपका क्विक कूल टेक्नोलॉजी है। अगर मैं इसके प्राइस के बारे में बात करूँ तो इसके आपका 7900 का पड़ता है। इसमें 1 ईयर ऑन प्रोडक्ट वारंटी एंड 5 ईयर ऑन कंप्रेसर वारंटी है। जो नंबर 3 पे मैंने आपके लिए रखा है वो है अमेजॉन बेसिक्स की तरफ से 43 लीटर वाला मिनी फ्रिज। ये 43 लीटर का कैपेसिटी के साथ आता है आपका। एंड इसमें आपको, इसकी जो खास बात ये है, इसमें आपको 8 सेटिंग्स मिलती है टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। अंदर में एक छोटा सा नॉब दिया गया है, आप उसके थ्रू अपने टेम्परेचर को इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसका जो इंसुलेशन किया गया है अंदर में वो बहुत ही हाई क्वालिटी फोमिंग मटेरियल से बनी है जो कि इसके थर्मल इंसुलेशन एंड इसका जो कूलनेस है उसको मेंटेन करके रखता है। इसमें भी आपका इन्वायरमेंट फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट यूज़ किया गया है जो कि R600A कहा जाता है, जो कि बहुत ही अच्छे से इसको कूल करता है एंड कोई भी इसमें से आप इको को हार्म नहीं करते। एंड इसका जो फीट है वो भी एडजस्टेबल है एंड इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा स्टर्डी है एंड बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी से बना हुआ है। इसमें आपका रिवर्सिबल डोर है, डेयरी रैक भी दिया गया है, ड्रिप ट्रे दिया गया है, आइस क्यूब ट्रे एंड मेटल सेल्फ है। इसमें आपका फ्रीज़र भी दिया गया है इनबिल्ट अंदर में, जिसमें आप अपने आइसक्रीम्स को भी जमा सकते हैं। इसकी जो एनर्जी रेटिंग है वो 2 स्टार की है। एंड इसकी प्राइस आपको अराउंड 7200 की पड़ती है। एंड इसमें आपको ओवरऑल 1 ईयर की वारंटी भी मिलती है। जो नंबर 2 पे मैंने आपके लिए प्रोडक्ट रखा है वो है आपका लाइफ लॉन्ग की तरफ से 50 लीटर डायरेक्ट कूल फ्रिज। ये फ्रिज में आपको 50 लीटर की कैपेसिटी मिलती है एंड इसकी जो एनर्जी रेटिंग है वो इसमें आपको 2 स्टार की रेटिंग मिलती है। तो ये भी बहुत ही अच्छा फ्रिज बनाया गया है लाइफ लॉन्ग की तरफ से। एंड ये भी दिखने में बहुत ही ज़्यादा स्लीक है, कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है। ये आपके किसी भी मतलब छोटे एरिया में भी इसको आप आराम से रख सकते हैं। इसमें आपका वाइब्रेशन एंड नॉइज़ फ्री टेक्नोलॉजी दिया गया है एंड इको फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट भी यूज़ किया गया है। इसमें भी आपका टेम्परेचर कंट्रोल नॉब दिया गया है जो आप फूड के टेम्परेचर के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं।
एंड इसमें आपका रेसिस्ट हैंडल दिया गया है जो इसके लुक को बहुत ही अच्छा बढ़ाता है। इसमें आपका बल्कि सा हैंडल नहीं दिया गया है, इसका नॉर्मल ऊपर में एक छोटा सा होल दिया गया है जहाँ से आप इसको पकड़ के ओपन कर सकते हैं। इसका जो गैस्केट है वो रिमूवेबल है एंड इसका जो वाइड सेल्फ है वो बहुत ही हाई क्वालिटी मटेरियल से बना है। इसमें आपका ऑटो डिफ्रॉस्ट मोड आता है एंड इसकी जो प्राइस है वो अराउंड 7200 की है एंड इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है। जो नंबर 1 पे मैंने प्रोडक्ट रखा है वो है गोदरेज की तरफ से 30 लीटर क्यूब फ्रिज। ये आपका 30 लीटर कैपेसिटी के साथ आता है एंड इसकी एक सबसे खास बात यह है कि इसमें आपको डिफ्रॉस्टिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें एक सॉलिड स्टेट टेक्नोलॉजी दिया गया है जिसमें थर्मो इलेक्ट्रिक चिप लगा है, जो इसको कंप्रेसर के बिना इसको यूज़ कर सकते हैं आप। 5 सेंटीमीटर का थिक पफ इंसुलेशन दिया गया है इसमें, जो कि इसके कूलनेस एंड थर्मल इंसुलेशन को बहुत अच्छे से मेंटेन करके रखता है। ये कंप्रेसर के बिना चलता है तो इसमें आप इसको आइटम्स इसमें बहुत सारे रख सकते हैं, मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं इसको एक तरीके से, जो इसको इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी बनाता है। इसके अंदर डुअल एलईडी लाइट्स भी दिए गए हैं अंदर में एंड इसमें आपको ड्रिप ट्रे भी मिलता है। इजी मेंटेनेंस एंड सर्विस मांगता है ये। इसका जो ऑपरेशन है वो बहुत ही ज़्यादा साइलेंट है, 100% इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी है। इसकी जो प्राइस है वो आपकी अराउंड 6500 की है एंड इसमें आपको 1 साल की वारंटी मिलती है। तो ये थे मेरे 5 बेस्ट मिनी रेफ्रिजरेटर्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड कमेंट करके मेरे को जरूर बताइएगा कि आपने कौन सा प्रोडक्ट को बाय किया है। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।